اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، پروگرام کیمرہ واچ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما۔ آج بھی جرم کی بہت سی کہانیاں اور مجرموں کے انجام لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ جو آج کا رن ڈاؤن ہے اس کے اندر نواز شریف کے بیرون ملک کا روانگی ہے، کون سی قانونی پیچیدگیاں ہیں جو میاں محمد نواز شریف کو بیرون ملک جانے سے روکے ہوئے ہیں، اور آصف علی زرداری کی بات کریں گے۔ آصف علی زرداری کو کراچی منتقل کرنے سے متعلق درخواست مسترد کر دی گئی ہے۔ آصف علی زرداری کے وکلا کا کہنا ہے کہ پنجاب کے اندر آصف زرداری کو ٹرائل کرنا زیادتی ہے۔ دوسری جانب کچھ ہلکے یہ بھی کہتے نظر آتے ہیں کہ دوہرے معیار برتے جا رہے ہیں، جبکہ ہم بات کریں گے دھرنے کی، دھرنا کیا رخ اختیار کرنے جا رہا ہے، اور پھر ڈارک ویب کا سرغنہ پاکستان سے گرفتار کر لیا گیا ہے، جرم کی مزید کہانیاں بھی پروگرام کے اندر شامل ہیں جو ہم ڈسکس کرتے رہیں گے۔ آغاز کرنا ہے پروگرام کا، اور اس سے پہلے اپنے پینلسٹ کا آپ کے ساتھ تعارف کروانا چاہوں گا۔ حسنات بخاری ہمارے ساتھ پروگرام کے اندر شامل ہیں، اپنے شعبے سے متعلق اپنی آرا کا اظہار کرتے رہیں گے۔ بات کریں گے اس فیصلہ کن گھڑیوں کی جو گزرتی جا رہی ہیں، لیکن حکومت کی جانب سے فیصلہ نہیں کیا جا رہا۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ فری کین کی جانب سے دستاویزات مکمل فراہم نہیں کی گئیں کابینہ کی ذیلی کمیٹی کو، جس کی وجہ سے دو سیشنز گزر چکے ہیں اور تیسرا سیشن رات گئے طلب کیا گیا ہے۔ اس میں کوتاہی کس کی ہے، قباحت کیا چل رہی ہے، یہ تمام تر چیزیں ڈسکس کریں گے۔ ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر آصف شاہ موجود ہیں، تفصیلات ان سے جانتے ہیں۔ جی آصف شاہ۔ جی رائے صاحب، سابق وزیراعظم میاں محمد نواز شریف کا نام ای سی ایل سے نکالنا جو ہے وہ ایک معمہ بنتا جا رہا ہے۔ گزشتہ کئی دن سے یہ معاملہ چل رہا تھا، کبھی کہا جاتا ہے کہ وزارت داخلہ یہ فیصلہ کرے گی، پھر کہا جا رہا تھا کابینہ یہ فیصلہ کرے گی، لیکن آج کابینہ کا اجلاس تھا، ایجنڈے میں شامل نہیں تھا۔ پھر کابینہ کی ایک ذیلی کمیٹی بنا دی گئی، فروغ نسیم صاحب جو کہ وفاقی وزیر قانون ہیں ان کی سربراہی میں، اور پھر تمام لوگ جو تھے نیب والے بھی، اور پھر ان کے ذاتی معالج بھی، اور پھر پنجاب کا جو میڈیکل بورڈ بنا تھا اس کے ارکان بھی، اور شہزاد اکبر صاحب بھی، یہ تمام آج سر جوڑ کے بیٹھے رہے۔ 2:30 بجے انہوں نے اپنا اجلاس ختم کیا، پھر دوبارہ ایک اجلاس کیا، وہ بھی بے نتیجہ ثابت ہوا۔ اب رات 9:30 بجے انہوں نے پھر اجلاس بلا لیا، جس میں یہ فیصلہ کریں گے کہ سابق وزیر اعظم کا نام ای سی ایل سے نکالا جائے یا نہیں نکالا جائے۔ آصف، آج بڑی معنی خیز ایک بات کی ہے فروغ نسیم نے، جو کہ وزیر قانون ہے، ان کا کہنا تھا کہ نیب ای سی ایل میں سے نام نکالنے کے حوالے سے رکاوٹ نہیں ہے، نیب نے بہت ساری دستاویزات لے کر آنی تھی، سو چونکہ وہ لے کر نہیں آئے اس وجہ سے تاخیر ہو رہی ہے، اور کچھ دستاویزات میاں محمد نواز شریف کے وکلا کی جانب سے بھی آنے میں تاخیر ہے، نیب رکاوٹ نہیں ہے۔ یہ کیا سوال تھا، کیوں یہ جواب انہیں دینا پڑا، کہیں واقعتا نیب رکاوٹ تو نہیں بن رہی؟ دیکھیں رائے صاحب، نیب کا سلسلہ یہ ہے کہ نیب حکام کا کہنا ہے، جو ہماری ان سے بات ہوئی ہے ذرائع سے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جب ہمارے سے اگر بندہ ای سی ایل سے نام نکل جائے اور وہ چلا جاتا ہے تو پھر ہمارا اس کیس پہ کوئی عمل دخل نہیں رہتا، لہٰذا اگر کوئی سالڈ گارنٹیز ہوں حکومت کی ذمہ داری بن جائے گی۔ اگر فروغ نسیم صاحب کی کمیٹی کہتی ہے کہ ان کا نام نکال دیں، پھر کابینہ پھر اپنی منظوری دے دیتی ہے کہ ان کا نام نکال دیا جائے، اور وزیر سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف نکل جاتے ہیں، تو پھر نیب نے جو اپنا کیس کرنا تھا، نیب نے جو پلی بارگین کرنی ہوتی ہے، نیب نے جو اتنی محنت کی ہے، وہ کہتے ہیں جی ہم نے اتنی مشکل سے یہ کیس بنایا تھا، تو پھر وہ تمام کا تمام رائے گاہ چلا جاتا ہے، پھر اس کی ضمانت نہیں رہتی کہ وہ واپس آئیں گے یا نہیں آئیں گے۔ تو نیب کا یہ کہنا ہے کہ ہماری طرف سے کوئی رکاوٹ نہیں، آپ نے بھیجنا ہے بھیج دیں، لیکن ہمارا کیس اپنی جگہ پر موجود ہے جو ہم نے کیس بنایا تھا، ورنہ پھر سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف، ان کے وکلا، ان کی ٹیم، ان کی پارٹی، ان کے لوگ یہ کہیں گے کہ نیب نے یہ غلط کیس بنایا تھا، اور وہ کیس جو تھا وہ ختم ہو گیا، دے دیا۔ پیپر مل کا بھی آپ کو یاد ہوگا کہ جو سابق وزیر خزانہ تھے اسحاق ڈار، وہ وعدہ معاف گواہ بھی بنے تھے، پھر وہ کیس بھی ختم ہوا، اس کے بعد جب دوبارہ کھولنے کا کہا گیا تو ان کو کہا گیا کہ چونکہ اس پہ ٹائم ہی بہت زیادہ گزر چکا ہے، لہٰذا اب یہ کیس دوبارہ نہیں کھل سکتا۔ تو اسی طرح اگر سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف چلے جاتے ہیں، نیب جو ہے وہ کہتی ہے کہ جناب آپ نے یہ تو حکومت نے بھیجا تھا، ہمارا کیس اپنی جگہ پر قائم ہے، تو پھر جو عمران خان صاحب ہیں جو کہ وزیر اعظم ہیں، ان کا جو پوزیشن ہے کہ وہ کسی کو این آر او نہیں دیں گے، کسی کی سفارش نہیں مانیں گے، کسی کو چاہے کچھ ہو جائے انہوں نے اس کو نہیں چھوڑنا، یہ تمام باتیں جو ہے وہ ان کے ذمے پڑیں گی۔ تو اب کوئی بھی ادارہ جو ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، وہ اپنے ذمے یہ بات لینے کو تیار نہیں ہے۔ نیب کا کہنا ہے کہ حکومت کا یہ اختیار ہے کہ وہ ان کو بھیج سکتی ہے، اگر حکومت سمجھتی ہے بھیج دے تو بھیج دے۔ اب حکومت چاہتی ہے کہ گارنٹیز ہو جائیں، کوئی ایسی چیز ہو جائے کہ جس میں یہ ثابت ہو جائے کہ حکومت نے جو ہے اگر کسی قسم کا باہر جانے کی اجازت دی ہے تو اس میں کچھ گارنٹیز جو تھیں وہ انوالو تھیں۔ اب یہ گارنٹیوں کی بات جو ہے وہ اب یہ دیکھنا ہے کہ سابق وزیر اعظم یا محمد نواز شریف کی جانب سے کون گارنٹی دیتا ہے، کس قسم کی گارنٹی ان کو چاہیے، جو سے کہ فیس سیونگ بھی ہو جائے، عوام بھی مطمئن ہو جائیں، عمران خان صاحب جو کہ وزیر اعظم ہیں ان کی پوزیشن کو بھی فرق نہ پڑے، کیونکہ کل انہوں نے بھی
جس پہ پوزیشن دیا, تو تمام بہت بہت شکریہ آصف صاحب کا, بڑی تفصیل کے ساتھ آپ نے ہمیں آگاہ کیا کہ کابینہ کی ذیلی کمیٹی کے اندر آج کیا ڈسکشن ہوتی رہی, کس فریق کے کیا خدشات ہیں. معاملہ طب سے متعلق ہے, معاملہ میڈیکل سے متعلق ہے. اس کمیٹی کے اندر حکومت پنجاب کے جو بورڈ بنایا گیا تھا اس کے سربراہ بھی شامل ہیں, ڈاکٹرز کی آرا بھی لی گئی ہے. اب نیب کا کام تو صرف کیس سے متعلق بتانا ہے, گارنٹیز لینا یا نہ لینا یہ حکومت کا کام ہے, کیونکہ یہ پروگریٹو جو ہے وہ کابینہ کا ہے. سو کابینہ کو اس کے حوالے سے فیصلہ کرنا ہے. حسنات گیلانی صاحب, عدالت نے جب میاں محمد نواز شریف کی ضمانت منظور کی تو ان کا ایک جملہ تھا اس فیصلے سے متعلق کہ اگر نواز شریف کو کچھ ہو گیا تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا, کیا کل تک کی آپ گارنٹی دیتے ہیں. اب حالات یہ ہیں کہ ایک جانب میاں محمد نواز شریف کے پلیٹ لیس مسلسل گر رہے ہیں, حکومت پنجاب کا سرکاری بنایا ہوا جو بورڈ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ میاں محمد نواز شریف کو بیرون ملک جانا چاہیے تاکہ ان کے ٹیسٹ کیے جا سکے اور تشخیص ہو سکے کہ میاں محمد نواز شریف کو پرابلم کیا ہے, بیماری ڈائیگنوز ہو سکے. لیکن دوسری جانب یہاں پر میاں محمد نواز شریف کی بیماری کو پنگ پونگ بنا دیا گیا ہے, ادھر سے نیب اٹھا کر بال حکومت کی جانب پھینک رہا ہے, کابینہ جو ہے وہ نیب کی جانب پھینک رہی ہے, معاملے کو الجھایا جا رہا ہے, مسلسل تاخیر کی جا رہی ہے. دو مرتبہ میاں محمد نواز شریف کی ٹکٹیں بک کروا کر کینسل کروائی گئیں, اور شنید ہے کہ کل دوبارہ ایئر ایمبولینس جو ہے وہ لاہور ایئرپورٹ کے اوپر لینڈ کرے گی, جس ہسپتال کے اندر میاں محمد نواز شریف کو لے کے جانا ہے, لیکن فیصلہ تاحال نہیں کیا جا سکا. اس عدالت کی ریمارکس کی روشنی میں کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ عدالتی ریمارکس جو ہیں وہ تو بالکل, اس میں رائے صاحب جو آپ نے بات بتائی ہے اس میں میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ جو کام کرنا ہے یا اس کا جو فیصلہ کرنا ہے وہ ایز اے ایگزیکٹو کرنا ہے اس کیبنٹ کو. اس میں لیگلی یا لیگل میٹرز جو ہیں وہ تو کورٹ نے اس سے پہلے جو کیسز تھے ان میں ڈیسائیڈ کر دیا تھا کہ گورنمنٹ کرے گی ڈیسیجن. ای سی ایل میں سے کسی بھی کا نام نکالنے میں آپ ہر کیس کو لے کر کورٹ میں آ جاتے ہیں اور اس طرح سے ریلیف لینے کی کوشش کرتے ہیں. یہ بیماری اور ضمانت کے حوالے سے بھی عدالت کا کہنا یہ تھا کہ یہ معاملہ حکومت پنجاب یا وزارت داخلہ وفاقی وہ طے کر سکتی تھی. اسی طرح سے یہ بالکل اسی طرح اس کی ایون جو دو ماہ بعد یہ ایکسٹینڈ کرنی ہے اگر بیل, یا چھ ماہ بعد جو بھی ٹائم دیا گیا ہے اس میں بھی یہی کہا گیا ہے کہ یہ ایگزیکٹو کا ہی کام ہے, وہ گورنمنٹ آف پنجاب جو کرے. دو ماہ بعد نواز شریف واپس ہی آ جائیں؟ جی بالکل, یہی وہ بات ہے جو ابھی تک یہ ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہے واپس آنے کی حد تک. اور نیب کا رول بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ختم ہو گیا ہوا ہے. جو باتیں ابھی ڈسکس ہو رہی تھیں اس میں نیب نے وہ ساری تحقیقات کر کے ایویڈنس کر کے وہ سارا کچھ کر دیا ہوا ہے. اب ان کو سزا, نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اب سزا اس کیس میں جو ہیں ان کا ٹرائل کمپلیٹ ہو گیا ہوا ہے. یہ باقی کیس میں تو یہ ریسنٹلی ابھی جو کیس ان پہ یہ چودھری شوگر مل والا تو ابھی ایڈ کیا گیا ہے, اس سے پہلے کی حد تک اگر میں بات کروں گا تو یہ صرف اور صرف انتظامی ایگزیکٹو جو ہے وہ یہ فیصلہ نہیں کر پا رہے کہ ہم نے ان کو بھیجنا ہے یا نہیں بھیجنا یا کب بھیجنا ہے اور کس طریقے سے بھیجنا ہے. یہ وہی نااہلی ہے حکومت کی جو باقی تمام معاملات میں ہو رہی ہے اب تک, اور یہ سارے معاملات جو ہیں وہ عدلیہ میں جا رہے ہیں. یہاں پر معاملہ گارنٹی کا بھی کہیں آتا ہے کہ حکومت کو, حکومت پنجاب یا وفاقی حکومت کو, وزارت داخلہ کو کسی قسم کی کوئی گارنٹی درکار ہو؟ کیا یہ حکومتیں گارنٹی طلب کر سکتی ہیں جیسے عدالت نے بیل بانڈ لیا ہے؟ جی ایسا بالکل, یہ آپ کی بات ہے, یہیں پہ یہ کوشچن کا آنسر بھی اسی میں ہے کہ بیل بانڈ تو عدالت نے لے لیا ہوا ہے, اب کس بات کی گارنٹی چاہیے؟ مطلب گارنٹی عدالت ہی لیتی ہے اگر وہ نہیں آئے گا, اگر نواز شریف جو ہیں وہ واپس نہیں آئیں گے. یعنی یہی اپریہنشن ہے کہ اگر ہم ای سی ایل سے نکالتے ہیں نام تو وہ علاج کے بعد پاکستان میں واپس نہیں آئیں گے, تو وہ جو گارنٹی جمع ہوئی ہے اس کے اگینسٹ عدالت نے وہی اس کے اگینسٹ جتنی ان کو سزا ہے یا جتنا جرمانہ ہے اس کے اگینسٹ ہی وہ گارنٹی دی ہوئی ہے. اس میں تو گارنٹی والی کوئی بات رہ ہی نہیں جاتی, اس میں آگے اس کو الیبوریشن یا اس کو کسی بھی طرح سے اس پہ ڈسکس کرنے کی بات ہی فضول ہے. یہ بات ہی بالکل نہیں ہونی چاہیے کہ گارنٹی لینی ہے. گارنٹی تو پہلے ہی عدالت نے لے لی ہوئی ہے, وہ جو شورٹی بانڈز ہیں رائے صاحب وہ وہاں پہ سبمٹ ہیں.
असद गिलानी साहब, हुकूमत जो है वो गोमोगो का शिकार है, कंफ्यूज है, और ये परसेप्शन जो हुकूमत की खराब की है, हम ये बात नहीं कहते, ये हुकूमती वुजरा ने बात की है और इस बात का नोटिस भी अदालतें ले चुकी हैं कि कहीं डील का, कहीं ढील का कोई तासुर मौजूद है यहाँ पर, और ये वफाकी वुजरा की जानिब से बात आई है। क्या आप नहीं समझते कि हुकूमत खुद जो है वो सारे मामले को कन्फ्यूज करना चाह रही है, अपना परसेप्शन दुरुस्त करना चाह रही है? सर देखें, ये मैं जो समझता हूँ, अगर आप मेरी ये इंडिविजुअल मेरी जो राय है वो इसमें मांगे, तो इसमें ये इस तरह से है कि पॉलिटिकल जो फेम है, जो पॉलिटिकल इसके आफ्टर इफेक्ट्स आने हैं नवाज शरीफ को बाहर भेजने के, जो गवर्नमेंट है वो थ्रू कोर्ट इसको टैकल करना चाह रही है कि कोर्ट्स पे डाल के, और इसीलिए कोर्ट्स ने इस चीज़ को बावर किया। जिस तरह से एक मेरे जैसा आम जो कानूनदान है वो इस बात को समझ रहा है, फील कर रहा है कि ये किस तरह से मामले को टैकल किया जा रहा है, तो अब कोर्ट जो है, ऑनरेबल जजेस जो हैं, उन्होंने खुद इस बात को महसूस किया, और इसीलिए दो जो फेडरल मिनिस्टर हैं आप देखें कि उनको कंटेम्प के नोटिस इशू हो गए हैं और उन दोनों को इकट्ठा कर लिया गया है। अदरवाइज ये होता है कि एक दो कोर्ट्स में ये एग्जाम्पलरी होता है कंटेम्प्ट का नोटिस, लेकिन उसको जो हैं वो जज साहब बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे रहे हैं, और वो जो पहले वाले जो फेडरल मिनिस्टर साहब हैं उनकी जान नहीं छूट रही इसकी रीजन, और वो दूसरे वजीर भी तो आ गए हैं गुलाम सरवरवान जी, उनको वो इकट्ठा कर दिया ना, 14 को दोनों को इकट्ठे को बुला दिया। अब बात सिर्फ ये है कि मैं फिर आपकी बात को मैं भी वही दोहराऊँगा और सेकेंड करूँगा कि ये नाअहली है, ये इंतज़ामिया का मामला है, ये इंतज़ामी मैटर है, इसको लीगल करके और लीगल एस्पेक्ट में अवाम को बताने की कोशिश की जा रही है ताकि हमारे ऊपर वो पॉलिटिकल प्रेशर जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर बड़ी अजीबोगरीब किस्म की बातें आ रही हैं, गैर मुसद्दका इत्तला आ रही हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि कुछ लोग ऐसे हैं हुकूमत के अंदर जो ये चाहते हैं कि मियां मोहम्मद वाशी बैरून मुल्क ना जाएं, कि अगर खुदा ना खासा, ये हमारा क्लेम नहीं है, ये सोशल मीडिया पर होने वाली गुफ्तगू है जो मैं समझता हूँ कि बगैर सबूत के, बगैर तस्दीक के चलाना जो है वो गैर जो है वो इखलाकी बात है कि जी अगर बाहर जाते हैं मियां मोहम्मद वाशी तो मुमकिन है कि उनकी बॉडी में से जहर डिटेक्ट हो जाए, कुछ इस किस्म बातें हैं। क्या आप समझते हैं कि हुकूमत को इन इश्यूज के ऊपर भी देखना चाहिए, गौर करना चाहिए और एक क्लियर पॉलिसी लानी चाहिए ताकि ये चहमगोइयां खत्म हो सके? राय साहब देखिए, इसमें ये है कि इसमें सबसे ज़्यादा जो स्टैंड है इसमें गवर्नमेंट को स्टैंड नहीं लेना, इसमें अगर लीगली देखा जाए तो इसमें उनको स्टैंड लेना है जो ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं। अगर तो वो नवाज शरीफ के जो आप उनको कहें कि वारसान कह लें, या जिस तरीके से भी उनके जो फैमिली मेंबर्स हैं या उनके लवाहिक हैं उनके जी, अगर वो इसके ऊपर कोई इंक्वायरी करवाना चाहते हैं तो वो आज़ाद है, वो ला अपनी जगह पे है, वो एप्लीकेशन दें मुतलका फोरम पे और ला जो है वो अपना रास्ता निकालेगा। इस तरह से कोई एप्रीहेंशन अगर सोशल मीडिया में है तो उसका भी जवाब यही है कि उसमें कार्रवाई करने के लिए वो आज़ाद है। ये तो गैर तस्दीक शुदा बातें हैं, लेकिन एक बात जो तस्दीक शुदा है वो है NRO, नेशनल रिकॉन्सिलिएशन ऑर्डिनेंस जिसे कहा जाता है NRO। क्या आप समझते हैं कि यह जमानत कहीं NRO के जिम्मे में आती है? हम अदालती मामलात की जानिब नहीं जाते चूंकि इस केस में प्रोसिक्यूशन ने जो सबूत दिए नैब की जानिब से इतराजात नहीं उठाए गए, तो आप समझते हैं कि यह मामला NRO की तरफ कहीं जा रहा है? क्योंकि अदालत ने तो फैसला मेरिट के ऊपर करना है, शवाहद के ऊपर करना है, फ्री कैन के दलाइल के ऊपर करना है। अगर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के मुखालिफ फ्री कैन दलाइल नहीं देते, इतराजा नहीं उठाते, कोई सबूत फराहम नहीं करते, तो अदालत तो फिर जमानत लेगी। डू यू थिंक कि यह मामला कहीं ना कहीं NRO की जानिब भी जा रहा है? इसमें जो जिस तरह से कोर्ट ने NRO या ऐसी किसी भी चीज को मद्देनजर नहीं रखना होता, कोर्ट ने देखें उन्होंने प्रूव कर दिया। मैं शायद अपना पॉइंट आपको नहीं समझा सका कि अदालत ने फैसला करना है हकायक के ऊपर, अदालत ने फैसला करना है दलीलों के ऊपर, अदालत ने फैसला करना है नजायर के ऊपर, लेकिन जब इस्तगासा ही आपके खिलाफ किसी किस्म की दलील नहीं लेकर आता, किसी किस्म के नजायर नहीं लेकर आता और मुखालफत भी नहीं करता कि जनाब मैं इस मेडिकल रिपोर्ट को चैलेंज करता हूं या नहीं करता, तो डू यू थिंक कि इस हवाले से एग्जेक्टिव की हद तक कोई NRO आपको नजर आता है? देखिए वो बिल्कुल आपकी बात ठीक है कि जब वो मेडिकल रिपोर्ट आई और उसको चैलेंज भी नहीं किया गया और ये भी कहा गया कि बिल्कुल हम इस केस की हद तक इसकी मुखालफत नहीं करते बार बार अदालत के पूछने के ऊपर, और जो इसमें प्रोसिक्यूशन है बिल्कुल उसने ये, लेकिन जो जेस्चर दिया गया है या जो तासर दिया गया वो यही कहा गया कि हम इंसानी हमदर्दी की बिना पर
इस केस की मुखालफत नहीं कर रहे। अब अगर बिहाइंड द सीन कोई ऐसी स्टोरी है तो उन चीजों को दैट्स द पॉइंट जहां पर मैं आपको लेकर आना चाह रहा था। एक तस्वीर का रुख यहां तक है जो अदालत के रूबरू इस्तगासा ने दलाइल दिए, मुखालफत नहीं की, और दूसरी जानब वो परसेप्शन है जिस परसेप्शन को दूर करने की हुकूमत और हुकूमती वज़रा दूर कर रहे हैं। क्या उस परसेप्शन को दूर कर पाएगी हुकूमत? राय साहब देखें, परसेप्शन को दूर करने की बात तो फिर उसी तरह फिर दोबारा से वही बात आ जाएगी कि जो अभी ये हमारी जो कैबिनेट है वो जो ये परसेप्शन दे रही है क्या इसको दूर कर पाएगी? तो ये तो बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल ठीक है, और मैं भी यही समझता हूँ कि बिहाइंड द सीन अगर कोई चीज़ है भी तो उसको भी ओपन करना चाहिए, अवाम को जो है वो बताना चाहिए। अब इस तरह का वो दौर गुजर गया है कि आप इन चीज़ों को किसी तरीके के साथ भी टैकल करके तो उसको कानूनी आड़ या वो जो लकूनात होते हैं जिसको आप भी कई बार हाईलाइट करते हैं कि कानून की मुशगाफियाँ और कानून में लकूनात और वकीलों की इस तरह की बातें, तो उसका फ़ायदा उठा के तो कोई इस तरह की आड़ ले जाए, तो इसको अब मैं समझता हूँ कि ओपन कर देना चाहिए। अगर कोई खैर ये आज के दौर कोर्ट ने भी इसीलिए इसका नोटिस लिया है। आज के दौर के अंदर चीजों को छुपाना मुमकिन नहीं है। हम समझते हैं कि हमारी अदालतें मेरिट के ऊपर फैसले करती हैं, अदालतों के सामने जो शवाहिद पेश किए जाते हैं, जो दलायल और जो नजायर पेश किए जाते हैं, वो उनकी रोशनी के अंदर गैर जानिबदार फैसले करती हैं। लेकिन वहां क्या किया जाए जहां पर इस्तगासा काम ना करे, जहां पर इस्तगासा की यह जिम्मेदारी होती है कि वो इस किस्म के केसेस के अंदर जमानतों की मुखालफत करे, वो अगर मेडिकल जो सर्टिफिकेट पेश किए जाते हैं उनको चैलेंज करना चाहिए अगर वो ये समझते हैं कि ये मेडिकल सर्टिफिकेट दुरुस्त नहीं है। लेकिन एक जानिब तो हुकूमत अदालत के रूबरू जाके किसी किस्म का इख्तलाफ नहीं करती, दूसरी जानिब वुज़रा ये कहते हैं कि मैं मर जाऊं और ये ना करूं, मैं नवाज शरीफ की जगह हूं तो ऐसे करूं वैसे करूं, और ये डील नहीं ढील के मामला हैं। ये डील किसने दी है, ये ढील किसने दी है? अगर हुई है तो फिर यकीनी तौर के ऊपर इसकी जिम्मेदार वफाकी हुकूमत और काबीना है। यहां वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो आसिफ अली जरदारी की जमानत से मुतल्लिक बात करेंगे। आसिफ अली जरदारी का केस किस स्टेज के ऊपर पहुंचा है, कराची मुंतकली से मुतल्लिक दरखास्त क्यों कर मुस्तरद की गई? वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहे। वेलकम बैक नाज़रीन, अली चलते हैं आपको इस्लामाबाद जहां पर आसिफ अली जरदारी जो कि साबिक सदर हैं, मुकीद हैं, हमारे साथ शहर इक्तदार से इस वक्त हमारे रिपोर्टर अलादाद सदीकी मौजूद हैं, उनसे आज इस केस की तफसीलात जानते हैं। जी अलादाद, क्यों कर दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई आसिफ अली जरदारी की कराची मुंतकली से मुतल्लिक? जी इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को इलाज के लिए कराची मुंतकिल करने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। एहतसाब अदालत में मेगा मनी लॉन्ड्रिंग और पार्क लैंड रेफरेंस की समाप्त हुई। पिम्स अस्पताल में इलाज आसिफ अली जरदारी को पेश न किया जा सका। तमाम फरियाद तारपुर को अडयाला जेल से जज आजम खान के रूबरू पेश किया गया। आसिफ अली जरदारी के इलाज के लिए कराची मुंतकिली की दरख्वास्त की समाप्त के दौरान इनके वकील लतीफ खोसा ने कहा कि तारीख का हिस्सा बनेगा कि एक केस कराची में बना और चल पंजाब में रहा है, प्राइवेट डॉक्टर से इलाज कराने से नहीं रोका जा सकता, इलाज होगा तो सेहत होगी और मुजरिम केसेस का सामना कर सकेंगे। नए प्रोसिक्यूटर ने कहा कि उन्होंने चार डॉक्टर्स की फहरिस्त दी, इनकी मर्जी नहीं चल सकती, दरख्वास्त अदालत जेल हुकाम को दें या एग्जीक्यूटिव को दी जाए, ये अदालत के दायरे अख्तियार में नहीं आता। लतीफ खोसा का कहना था कि अपना हक अदालत से मांग रहे हैं, इस अदालत ने जुडिशियल रिमांड पर भेजा कराची इलाज के लिए दरख्वास्त भी इसी अदालत को दी। फारूक एच नायक ने आसिफ अली जरदारी से मुलाकात के लिए दरख्वास्त दायर की। नए प्रोसिक्यूटर ने कहा कि पिम्स अस्पताल में वकला की आसिफ अली जरदारी से मुलाकात के लिए दो दिन मुकर्रर किए हैं, फैमिली अरकान तीन दिन मुलाकात कर सकते हैं। फारूक एच नायक का कहना था कि पांच दिन मुलाकात के लिए मुकर्रर हैं तो वो दरख्वास्त वापस ले लेते हैं। अदालत ने आसिफ अली जरदारी और फरियाद तारपुर के जुडिशियल रिमांड में 26 नवंबर तक तोसी करते हुए जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका अलादाद सदीकी। आसिफ अली जरदारी के जुडिशियल रिमांड के अंदर तोसी कर दी गई है, उनकी कराची मुंतकली और निजी डॉक्टर को दिखाने से मुतल्लिक दरख्वास्त भी मुस्तरद कर दी गई है। इसकी मुखालफत नए प्रोसिक्यूटर ने की, जबकि दूसरी जानब मुझे इस्लामाबाद हाईकोर्ट का एक फैसला याद आ रहा है, वो फैसला नवाज शरीफ के केस से मुतल्लिक था जिसके अंदर कहा गया था कि किसी मर्जी के डॉक्टर से इलाज करवाना किसी भी कैदी का हक है, लेकिन यहां पर वो हक क्यों कर सलब किया जा रहा है? उसकी वजह शायद यह है कि अदालत यह भी कह चुकी है कि इस किस्म के मामलात को अदालतों में ना लाया जाए, यह मामला एग्जेक्टिव का है और एग्जेक्टिव को ही देखना चाहिए। दूसरी जानिब आसिफ अली जरदारी और उनके वकला
की जानिब से एग्जीक्यूटिव को किसी किस्म की कोई दरख्वास्त नहीं दी गई और आसिफ अली जरदारी का कहना है कि हम इंसाफ अदालतों से लेंगे, एग्जीक्यूटिव से हम भीख नहीं मांगेंगे। गिलानी साहब क्या कहते हैं, अब एक जानिब आसिफ अली जरदारी एग्जीक्यूटिव से किसी किस्म की कोई छूट मांगने के लिए तैयार नहीं है, उन्हें कोई दरख्वास्त देने के लिए तैयार नहीं है, और दूसरी जानिब अदालतें ये कह चुकी हैं कि ये मामला एग्जीक्यूटिव के हैं, एग्जीक्यूटिव को एड्रेस करने दीजिए। जी बिल्कुल इसी तरह से है, प्रोवाइडेड यही है कि सबसे पहले जो जेल मैनुअल है उसमें यही प्रोवाइडेड है कि आपने पहले एग्जीक्यूटिव को दरख्वास्त देनी है और उसके बाद उन्होंने वो जो मेडिकल बोर्ड अंदर वाला जो मेडिकल जेल का जो हेड मेडिकल सुपरिटेंडेंट है उसने ये फैसला करना है कि मैंने किस किस डॉक्टर को लेके आना है, या जो आप लिस्ट दे रहे हैं, मैं समझता हूँ कि ये इस तरह से नहीं होता कि आप लिस्ट दे रहे हैं, वो देखता है कि इस ये जो बीमारी है खास बीमारी, इस शोबे के स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स कौन कौन से अवेलेबल हैं पाकिस्तान में, या मैंने अगर बाहर से भी ऑनलाइन या कोई इसी तरीके के साथ सपोर्ट लेनी है तो वो भी वही डिसाइड करते हैं। अब फैक्ट्स ऑफ द केसेस जो होते हैं राय साहब वो हर केस में डिफरेंट होते हैं, अगर उस किसी केस में वो फैसला आ गया और किसी केस में वो फैसला आ गया तो हम उसको वो तो नहीं कहा जा सकता, उससे 100% रिलेट या नहीं किया जा सकता, लेकिन अब अगर इस तरह से कोई फैसला हुआ तो हायर फोरम में जा सकते हैं आसिफ जरदारी साहब के वकील, लेकिन आसिफ अली जरदारी एग्जीक्यूटिव के पास नहीं जाना चाह रहे। जी वो ठीक है, वो अगर नहीं जाना चाहते तो बिल्कुल उनके पास अपील का राइट है, वो नेक्स्ट हायर फोरम में इसमें इस्लामाबाद हाईकोर्ट, तो अगर इस्लामाबाद हाईकोर्ट या सुप्रीम कोर्ट भी ये कहता है कि जाइए आप एग्जीक्यूटिव के पास, अदालतों का वक्त जाया ना करें, ये मामला एग्जीक्यूटिव का है, उसे डील करने दें, तो फिर जी बिल्कुल फिर इनका अपना फैसला होगा जी, कि अगर वो उस पर कायम रहते हैं कि हमने एग्जीक्यूटिव के पास ही नहीं जाना, या अगर फिर चले जाते हैं उस आर्डर की रोशनी में जो ये आर्डर लेके आएंगे हायर अथॉरिटी से, लेकिन अभी मुझे लगता है कि ये आगे हाई कोर्ट में जाएंगे और जी यकीनन ये हाई कोर्ट के अंदर जाएंगे, क्योंकि इनका एग्जीक्यूटिव के पास जाने का कोई इरादा नहीं है। हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारा राबता आसिफ अली जरदारी के वकील सरदार लतीफ खुसा के साथ हो जाए ताकि उनसे ये जाना जा सके कि क्या वो वाकयातन हायर फोरम के ऊपर अपील करना चाहते हैं या फिर वो एग्जीक्यूटिव के पास ही जाएंगे। आसिफ अली जरदारी इस हवाले से बहुत ज्यादा क्लियर बात कर चुके हैं कि वो एग्जीक्यूटिव से किसी किस्म की नहीं मांगेंगे। अदालतों में अगर ये जाते हैं, अदालतें क्या फैसला करती हैं ये तो अदालतें ही बताएंगी, जबकि एग्जीक्यूटिव की जानिब से मुमकिन है किसी किस्म की कोई ढील दे दी जाए, आसिफ अली जरदारी की दरखास्त को तस्लीम कर लिया जाए, लेकिन वहां क्या किया जाए जहां पर आसिफ अली जरदारी खुद ही एग्जीक्यूटिव के पास जाने के लिए तैयार नहीं है। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चले, अगली कहानी धरने से मुतल्लिक है। धरना आज मुमकिन तौर के ऊपर अपने सेकेंड फेज के अंदर दाखिल हो जाएगा, बी प्लान को पर अमल दरामद किया जाएगा और मौलाना फजलुर रहमान ने आज मुशावरत की है और उस मुशावरत के नतीजे के अंदर जो इत्तलात हम तक पहुंची हैं वो इत्तलात ये है कि कौमी शाहराओं को लॉकडाउन कर दिया जाएगा, तजारती रास्तों को भी बंद कर दिया जाएगा, ये बी प्लान है। लेकिन इसके अंदर मौलाना फजलुर रहमान और उनकी पार्टी का कहना यह है कि आम लोगों को तकलीफ का सामना नहीं करना पड़ेगा। यह कैसे मुमकिन है जब आपकी मरकजी शाहराएं बंद हो जाए, आपके तजारती रूट बंद कर दिए जाएं, तो आम लोगों को किस तरह यह तकलीफ का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि इत्तलात यह है कि शाहराए रेशम, नेशनल हाईवे और मोटरवेज को बंद करने का प्लान सामने आ गया है। हमारे साथ इस वक्त राणा शफी खान पसरूड़ी साहब मौजूद हैं, वो राबता कमेटी के रुकन हैं, वो राबता कमेटी जो अपोजिशन ने बनाई है क्या फैसला करने जा रही है अपोजिशन, और मौलाना फजलुर रहमान के अपोजिशन की लाइन के ऊपर अमल दरामद कर रहे हैं या ये उनका अपना माइंड है, अपना आइडिया है जिसके तहत वो बी प्लान के ऊपर अमल करने जा रहे हैं। जी शफीक पसरूड़ी साहब वेलकम टू द शो। राय साहब मैं जरा विराज से बात करूंगा, आपके मुश्किल करूंगा जी, प्लीज टेक योर टाइम। तो ये है कि दो दिन पहले जो कमेटी का इजलास हुआ था उसमें मुख्तलिफ तजावीज आई थी, इसलिए कि अभी तक आपने देखा कि कराची से लेकर इस्लामाबाद तक जो मार्च हुआ और जिसमें पाकिस्तान की तमाम सियासी अपोजिशन की जमातें मौजूद थी, वाकईतन किसी को कोई तकलीफ नहीं दी गई, पुरअमन तरीके से आए, इस्लामाबाद में भी आकर पुरअमन तरीके से बैठे हुए हैं और लोग मुआवजा करते हैं पहले धरने के साथ, तो उनको अचंबा होता है, एक अजीब हैरानी, लेकिन ये एहतजाज की जुबान, ये पुरअमन एहतजाज की जुबान, हुकूमत ने इसका कोई असर नहीं लिया, ना इसके साथ आए, बस एक दो बार आए हैं। हुकूमती कमेटी बनाई गई थी, एक तरफ हुकूमती कमेटी को भेजा जाता था, दूसरी तरफ चौधरी बरादरान आते थे, यानी गैर संजीदगी साफ नजर आ रही थी। ऐसे में परसों जो मीटिंग हुई राबर कमेटी की उसमें ये कहा गया कि हुकूमत जो है उसको
अपना उसके ऊपर कोई असर नहीं हो रहा, इसलिए इस दबाव को मजीद बढ़ाया जाए। चुनाचे उस सिलसिले में मुख्तलिफ किस्म की तजावीज आई। उन तजावीज में ये भी था कि जो सूबाई हेडक्वार्टर है वहां पुरजोर तरीके से एहतजाज किया जाए, जिस तरह इस्लामाबाद में है, इसी तरह डिस्ट्रिक्ट जो हेडक्वार्टर है वहां भी एहतजाज किया जाए। एक तजवीज ये भी आई कि जो शाहराएं हैं उनको बंद किया जाए। अब उनको बंद करने का तरीका क्या हो, कि क्या मुस्तकिल बंद कर दिया जाए या कुछ वक्त के लिए, मतलब 8 घंटे के लिए, 4 घंटे के लिए, 12 घंटे, मुख्तलिफ तजावीज आई। लेकिन फिर ये कहा गया कि इस पर मजीद गौर किया जाए। गुज़श्ता रोज जो है मौलाना फजल रहमान की पार्टी की जो अपना मजलिस शूरा है उसका इजलास हुआ था, उसके बाद आज उन्होंने बुलाया है मगरब के बाद यानी तकरीबन 6:30 बजे राहबर कमेटी को, उसमें हतमी शक्ल दी जाएगी। दूसरी बात जो आपने फरमाया कि ये किस तरह मुमकिन है कि आम आदमी को तकलीफ ना पहुंचे, तो उसी तरह मुमकिन है जिस तरह कराची से लेकर इस्लामाबाद तक एहतजाज हुआ, इतना बड़ा मार्च हुआ, लेकिन ना किसी फर्द को तकलीफ पहुंचाई गई, ना किसी पब्लिक प्रॉपर्टी को या सरकारी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया गया। इस्लामाबाद मैं आपकी इस बात से एग्री करता हूं कि बड़ा पुरअमन आपका ये तमाम तर रैली थी, मार्च आपका बड़ा पुरअमन था, लेकिन जब आप शाहराहों को बंद करेंगे लोगों का वक्त जाया होगा, उनकी अशिया जरूरियात जो है जिनको ट्रेवल करना है एक शहर से दूसरे शहर वो खराब होने का अंदेशा है, लोगों एम्बुलेंसों ने यहां से गुजरना होगा, उसके लिए कोई सोल्यूशन आपके पास है? एम्बुलेंसों को तो आप रास्ता दे देंगे, लेकिन अगर आप ट्रकों को नहीं रोकते, आप ट्रैफिक को नहीं रोकते, तो फिर ये किस किस्म की रुकावट होगी? राय साहब देखिए, एक अपना टोकन एहतजाज भी होता है, जिस तरह पूरे पाकिस्तान में आप देखिए कि शाहराओं के जरिए से मार्च आया, लेकिन किसी के लिए कोई रुकावट नहीं हुई। जो इस सिलसिले में तजावीज मुख्तलिफ आई हैं उनको किस तरह असरअंदाज किया जाता है, क्या प्लान है, प्लान बी का नाम तो है, उसमें सिर्फ शाहराओं के रोकने की बात को हाईलाइट किया जा रहा है, लेकिन जो दूसरी तजावीज है वो भी जेरे गौर है। अब प्लान जो है उसका ऐलान अगर हुआ तो आज रात मौलाना करेंगे, उसके बाद बात की जा सकती है कि वो प्लान कौन सा है। चलिए अगर आप ही की बात को पसरूर साहब मैं ले लूं, वो ये कि जी सूबाई हेडक्वार्टर्स और जिलाई हेडक्वार्टर्स के ऊपर जो है आप एहतजाज करेंगे, क्या मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी आपके साथ ऑन बोर्ड है? क्या वो इन जगहों के ऊपर इजलास करने के लिए, जलसे करने के लिए, रैलियां निकालने के लिए तैयार हैं? देखिए, अभी तक जितना एहतजाज हुआ उसमें सिर्फ वो जो धरना था उस सिलसिले में वो ये कहते रहे हैं कि जी हम अपनी कोर कमेटियों में रखेंगे, और फिर उसके ना उन्होंने मुखालफत की थी ना उन्होंने तहरीर की थी, लेकिन इसके अलावा जो एहतजाज की सूरतें हैं उनके अंदर वो शरीक हैं, और जो तजावीज आई हैं वो बाद उन्हीं की तरफ से तजावीज आई हैं कि इस तरह कर लिया जाए, इस तरह कर लिया जाए, इस तरह कर लिया जाए। अब दूसरी बात ये है कि सबसे बड़ी बात है मौकफ का एक होना, अमली शक्ल में वो साथ है या नहीं, लेकिन मौकफ में वो कम अज कम साथ है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया जी, विश यू गुड लक। आई होप के अवाम को तकलीफ नहीं पहुंचेगी और अवाम के मुफादात का तहफ्फुज भी किया जाएगा। हसनात गिलानी साहब, कौमी शाहराओं को ब्लॉक कर देना, लॉकडाउन कर देना, ये लाकानूनियत है, कानून है, क्या कहता है, कुछ समझाइए जी। लॉकडाउन कर देना या बंद कर देना या रोक देना, ये तो बिल्कुल लाकानूनियत है और इसकी किसी भी तरह से इजाजत नहीं दी जा सकती, बल्कि इसको धरने को या ऐसे टेस्ट जो हैं उनको बड़ा ही क्लियर कर दिया गया है वो फैज़ाबाद धरना केस में, कि आप एहतजाज करें जो कि आपका आइनी हक है। आइन भी कहता है ना कि किसी को आप प्रोटेस्ट से नहीं रोक सकते, लेकिन इस तरह से एहतजाज किया जाए। लेकिन ये वही हुकूमत है जो फैजाबाद धरने केस से मुतल्लिक अपील के अंदर गई है, वो इस फैसले को तस्लीम नहीं करते, वो ये कहते हैं कि हमें इसको रिव्यू करने की जरूरत है। जी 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 राय साहब, बिल्कुल, वो जो भी जिस तरह से आप इससे पहले भी इसको डिस्कस हम कर सके हैं कि जो प्रोसिक्यूशन होती है या जो स्टेट होती है वो जो है वो इस ऐसी जो डिसीजंस आते हैं उनके खिलाफ अपील में जाती है, वो उसकी कोशिश होती है कि ये जो किसी तरीके से थोड़ा बहुत रिलीफ मिल गया है अवाम को कि आप एहतजाज कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से एहतजाज करें कि रोड्स ब्लॉक
आम आदमी के लिए, यानी आम जो ट्रैफिक की रवादानी है या कोई गुजरगाहें हैं या गुजरना है लोगों ने, वो ना बंद हो, यानी एक साइड पे खड़े होके आप एहतजाज कर सकते हैं। तो वहाँ गवर्नमेंट यही चाहती है, स्टेट यही चाहती है कि कोई एहतजाज ही ना करे, ताकि हम अपनी पॉलिसीज जो हैं उनके ऊपर सख्ती के साथ इम्प्लीमेंटेशन कर सकें। महजब तो, कौमें हमेशा एहतजाज का जो रुख अख्तियार करती हैं, जो तरीका कार अख्तियार करती हैं, उसके अंदर आम आदमी को तकलीफ नहीं पहुंचाई जाती, रियासती अमलाक की हिफाजत की जाती है। लेकिन एक वो रास्ता है जो रास्ता हमें मौजूदा वजीर आजम और सबका अपोजिशन लीडर इमरान खान साहब ने दिखाया है। वो रास्ता तोड़ फोड़ का था, वो रास्ता जलाओ का था, वो रास्ता लॉकडाउन का था, वो रास्ता सिविल नाफरमानी का था। किस मुंह से और किस कानून के तहत अब इमरान खान और उनकी हुकूमत इस लॉकडाउन की मुखालफत करेगी? अगर रहबर कमेटी और जेयूआई इस हवाले से लॉकडाउन करते हैं, आने वाला वक्त बताएगा कौन अपने मौकफ के ऊपर कितना कायम रहता है, कौन नुकसान उठाने के बावजूद यह फैसला करता है कि कानून की अमलदारी को हाथ से नहीं जाने दिया जाएगा। वक्त तो एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो डार्क वेब के उस सरगना की बात करेंगे जो पाकिस्तान से गिरफ्तार कर लिया गया है, जो बच्चों की उरियां फिल्में बराह रास्त दीगर ममालिक के अंदर खाया करता था। वक्त हुआ एक ब्रेक का हमारे साथ। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले आपको बताया था कि डार्क वेब के उस सरगना की बात करेंगे जो पाकिस्तान रावलपिंडी से गिरफ्तार कर लिया गया है। ये शख्स फ्रांस और बरतानिया के अंदर भी सजा काट चुका है, और दिलचस्प बात यह है कि ये शख्स बरतानिया के अंदर बच्चों के तहफ्फुज के हवाले से एक अदारे में काम करता रहा, और इसका कहना यह है कि इसको ये तमाम तर बुरी इल्लतें वहीं से लगी हैं। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर कंवल शहजाद मौजूद हैं। कंवल शहजाद से जान लेते हैं किस तरह इस शख्स को गिरफ्तार किया गया। जी कमल। जी बिल्कुल राय हसनैन साहब, रावलपिंडी पुलिस ने जो है वो बड़ी कामयाबी के साथ इस शख्स को जो है वो गिरफ्तार किया। इस शख्स ने लास्ट टाइम जो है वो इस्लामाबाद में एक मासूम बच्चा जो कि कावा बेचता था, तकरीबन 13 साल उसकी उम्र थी, उसने इससे लिफ्ट मांगी तो इसने उसको उसके साथ जो है इस शख्स ने बदफेली की, और उसके बाद उसकी बरहाना वीडियो भी जो है वो बनाई। बच्चों के ज्यादा की बराह रास्त वीडियो नशर करने वाला बैन अल्कवामी डार्क वेब के सरगना को रावलपिंडी से जो है वो गिरफ्तार कर दिया गया है। पुलिस के मुताबिक मुलजिम को थाना रवाज के इलाके में मेहनत कश के 13 साल बच्चे के साथ बदफेली की इतला पर जो है वो गिरफ्तार किया गया। दौरान तफ्तीश इंकशाफ हुआ है कि मुलजम बच्चों से जिनसी ज्यादा के जुर्म में बरतानिया और इटली में भी सजा जो है वो काट चुका है। मुलजम ने बरतानिया में बच्चों के तहफ्फुज के इदारे में मुलाजमत और वहीं से मकरूह धंधा जो है वो शुरू किया। मुलजम एयाज सुहेल को बरतानिया और फिर इटली से डिपोर्ट किया गया। पाकिस्तान वापस आकर उसने थाना रवाज के इलाके में रिहाइश इख्तियार की, जहाँ उसने मुतद्दद बच्चों को जो है वो ज्यादती का निशाना बनाया। मुलजम सुहेल एयाज पेशे के अखबार से चार्टेड अकाउंटेंट और डार्क वेब के इस्तेमाल का माहिर है। पुलिस हुकाम के मुताबिक अगर ज्यादती का शिकार बच्चों के बदनामी के डर से मुकदमे में मुदई ना बने तो पुलिस इन वारदातों की मुदई जो है वो खुद बनेगी। जी बहुत बहुत शुक्रिया कमल शहजाद आपका। गिलानी साहब, ये मामला मुतअद्दिद दफा डिस्कस कर चुके हैं, सॉल्यूशंस के मुतालिक बात की जा सकती है, हुकूमत का क्या किरदार होना चाहिए, मुआशरे का किरदार क्या होना चाहिए, हत्ता के वालदैन का अपना किरदार इस सारी सूरत हाल के अंदर क्या होना चाहिए, हम डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन यहां पर जो मामला आया है वो एक ऐसे शख्स का है जो बरतानिया और फ्रांस के अंदर कैद काट कर आया है। पाकिस्तान से जब किसी शख्स ने जाना होता है तो पूरे क्रेडेंशियल्स उसके चेक करते हैं वो ममालिक जहां उसने जाना होता है। क्या ये हुकूमत या पाकिस्तान की वजारत दाखिला इस हवाले से कोई काम कर सकती है, या कानून में कोई गुंजाइश मौजूद है कि वो लोग जो बैरून मुल्क से डिपोर्ट होकर आते हैं या तवील अरसा गुजार के आते हैं उनका भी ट्रैक रिकॉर्ड चेक किया जाए कि ये वहां पर किन सरगर्मियों के अंदर मुलविस रहे, ताकि पाकिस्तानी मुआशरे को महफूज किया जा सके? जी कानून तो मौजूद है राय साहब, सिर्फ इम्प्लीमेंटेशन की ज़रूरत है। जिस तरह से आपने ये सारी बात की, बिल्कुल अगर कोई डिपोर्ट होकर आता है तो उसके साथ उसके सारे जो ऑफेंसेस वहाँ पर उसने किए होते हैं, जिन जिन जेलों में रहा होता है या जो भी उसकी क्रिमिनल हिस्ट्री होती है, वो अटैच होती है। इसी तरह से अब ये आजकल तो बहुत ज़्यादा, अगर आप पासपोर्ट ही डाल दें, जिस तरह से पूरी दुनिया में ऑनलाइन पासपोर्ट और वो
जो है वह थंब इम्प्रेशन वाले पासपोर्ट हैं, तो वो सारी हिस्ट्री जो है वो अटैच हो जाती है उसके साथ। बात ये है जो आपने अभी की है वो यही है कि इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉज की बात है। अब ये FIR इस पर हो गई है, इसी को प्रोसिक्यूट कर दें और विद इन टाइम जो है इसको इसमें सजा दे दें, तो ये इस तरह का ऑफेंस दोबारा नहीं होगा, कभी भी नहीं होगा। ये जब ये बाहर ही नहीं आएगा दोबारा, तो फिर किस तरह से ये इस तरह का दोबारा से इस तरह का घनौना काम जो है वो कर सकेगा। सिर्फ बात ये है कि आपने अपने लॉज को इम्प्लीमेंट करना है, कवानीन पर अमल दरामद की जरूरत है, कवानीन के ऊपर अमल दरामद होता नहीं। अमल दरामद करने वाले कौन लोग हैं? वो लोग हैं जो शायद खुद कानून से नाबल्द हैं, अपनी डोमेन का उनको खुद मालूम नहीं है। एक मिसाल हमारे सामने मौजूद है हफीज शेख साहब की, मशीद खजाना है। कल उन्होंने कहा क्या, पहले वो सुन लीजिए, फिर इसके ऊपर आगे बात करेंगे। सुनिए मशीद खजाना क्या। तो फिर आप बात नहीं करते तो फिर क्या करें? लोगों को हमने भी जवाब दिया। कराची में सब्जी मंडी में 17 रुपए किलो टमाटर मिल रहे हैं। कौन सी सब्जी मंडी में सर? आप जाए जाके चेक करें। कौन सी सब्जी मंडी में? इस्लामाबाद की। फिर वो ये आपके हेडलाइन दे रहे हैं, एड्रेस भी बता दें। टीवी पे तो 240 चल रहा है, 240 चल रहा है टीवी में, तो चल रहा है 240 चल रहा है। मैंने आज 300 रुपए में खरीदा है। कई चीजें जो एग्रीकल्चर की होती है उनमें सीजनैलिटी होती है, उसमें सीजनैलिटी होती है, तो कई चीजों में सीजनैलिटी होती है और कई चीजों में जो स्टोरेज की जो फैसिलिटीज है खासतौर से फ्रेश प्रोड्यूस के लिए, उनकी जो कैपेसिटी है वो हमारे नहीं है, तो इन चीजों के जो है हल निकालने चाहिए और इस पर बोला। तो एक तो ये है कि अगर आप कैपेसिटी बेहतर करेंगे तो कुदरती बात है, फिर आप पहले से प्रिडिक्ट करके जिन चीजों का जिस वक्त सीजनल शॉर्टेज होगा उससे पहले ऑर्डर करके उसको स्टोर करेंगे और स्टोरेज कॉस्ट लेंगे। और फिर जी ये हैं वो मशीर ख़जाना हफीज शेख, जो पीपल्स पार्टी के दौर के अंदर भी ख़जाने को संभालते रहे, मईशत का बेड़ा गर्क करके गए। और हमें याद है कि 18-18 घंटे लोड शेडिंग भी होती रही। फिर ये साहब अपना काम मुकम्मल करके बैरून मुल्क चल गए। उसके बाद इमरान खान का दौर आया, उमर साहब को हटाकर इनको दोबारा मशीर ख़जाना लगा दिया गया। और अब ये बता रहे हैं कि टमाटर पाकिस्तान के अंदर 17 रुपए किलो फरोख्त किए जा रहे हैं। ये वो साहब हैं जो एक गरीब आदमी के, पाकिस्तान के आम आदमी के घर का बजट बनाते हैं। जिन साहब को यही मालूम नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर आटे दाल का भाव क्या है, अशिया खुर्दोनोश की कीमतें क्या हैं, वो आपका मेरा बजट क्या बनाएंगे। जिन साहब को ये नहीं पता कि दूध का रेट क्या है, बच्चा रोजाना कितना दूध पीता है, कितनी तनख्वाह होनी चाहिए एक आम आदमी की, वो साहब हमें यह बता रहे हैं कि 17 रुपए किलो टमाटर बिक रहा है। जबकि कराची की मार्केट के अंदर टमाटर जो है वो 400 रुपए के करीब है और लाहौर की मार्केट के अंदर भी सैकड़ों रुपए किलो के हिसाब से ये टमाटर बिक रहा है। लोगों ने हफीज शेख के इस बयान के ऊपर क्या कहा है, जरा वो सुन लीजिए। 17 रुपए तो नहीं है भाई, 117 भी नहीं है, 130 रुपए 135 रुपए पड़ रहा है, ये भी उसमें से खराब भी निकलता है बकोल इनके। हम तो फर्स्ट टाइम है, कभी हमने सब्जी मंडी की शिकल भी नहीं देखी थी। तो ये वहाँ बैठ के खाली झूठ बोल रहे हैं, बाकी कोई ऐसा अमल नहीं है कि पूरे पाकिस्तान में कहीं 17 रुपए। आप यार ये समझ में आने वाली बात है कि 17 रुपए किलो टमाटर? 17 रुपए किलो आज 2 महीने से पहले भी 17 रुपए किलो नहीं था। लाहौर में 170 रुपए के, पिशावर में 250 रुपए के, इधर कराची में 240 रुपए के, पूरा पाकिस्तान में नहीं है बल्कि अफगानिस्तान में भी नहीं है। 17 रुपए किलो नहीं, 170 रुपए किलो, 180 रुपए किलो तक का टमाटर पड़ रहा है इस टाइम। अभी टमाटर भी बाहर से आ रहा है, प्याज यहाँ की है तो मगर वो बाहर जा रही है। अब पहले जो बाहर वाले ज़्यादा पैसे दे के ले रहे हैं, महंगा खरीदने के लिए तैयार है, बगैर रेट के दाम के हमारा हो गया बस, तो जो यहाँ का मकामी हो कैसे खरीदेगा। 25 किलोमीटर ड्राइव करके यहाँ आता हूँ कि मुझे यहाँ से अगर सस्ती सब्ज़ी मिलती है तो मुझे इतना कोई ख़ास फ़ायदा नहीं हुआ। 20 या 10 रुपए इससे ज़्यादा तो मेरा पेट्रोल है, और फिर ये कि मैं इतना दूर ट्रैवल करके आया हूँ।
جی سنا آپ نے، لوگوں کا کہنا یہ تھا کہ حفیظ شیخ کو ان کے مسائل کا علم نہیں ہے اور ٹماٹروں کی قیمتیں کیا ہیں، اور ہم توقع کرتے ہیں کہ عمران خان اس حوالے سے ضرور غور کریں گے، کیونکہ اگر یہ کسی مہذب ملک کے اندر ہوا ہوتا، کسی ترقی یافتہ ملک کے اندر ہوا ہوتا، اور وہ ممالک جن کی مثالیں عمران خان ہمیں دیا کرتے تھے ان ممالک میں ہوا ہوتا، تو ایسے وزیر سے فوری طور پر استعفیٰ واپس لیا جاتا اور اسے کہا جاتا کہ یہ شیروانی اتاریے، کھونٹی پہ ٹانگیے اور گھر کو جائیے۔ لیکن یہاں پر ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، کھسیانی بلی کھمبا نوچتی رہی اپنے شارٹ کے دوران بھی اور اس کے بعد بھی۔ اس بات کے اوپر حکومتی ایوانوں کے اندر تمام لوگ حفیظ شیخ کی ہنسی تو شاید اڑا رہے ہوں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ عوام کی بے بسی کے اوپر بھی یہ کابینہ آپ کو مسکراتی نظر آئے گی، کیونکہ آج بھی اشیاء خرد و نوش کی، سبزیوں کی قیمتیں وہیں کی وہیں موجود ہیں جہاں پر گزشتہ روز موجود تھیں، اور حفیظ شیخ کا بیان بھی 17 روپے کلو ٹماٹر آج بھی وہی موجود ہے۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، اپنے میزبان رائے حسنین کو اجازت دیجیے اور اپنا بہت سا خیال رکھیے، کیونکہ آپ ہی تو ہیں پاکستان۔